Good morning. Today our topic is gene interaction. So today we will start with epistasis. Firstly, what is epistasis? The suppression of a gene on one locus on a chromosome by a gene at some other locus is called epistasis. That is, in this process we have two genes in which the gene on one locus has a inhibiting or suppressing effect on the other one. In these, the one which got suppressed is known as hypostatic gene, and the other one which has a suppressing effect, or you can say inhibiting effect, is known as epistatic gene. When it comes to phenotypic dihybrid ratio, then in case of epistatic ratio, it varies from Mendelian phenotypic dihybrid ratio, which is 9:3:3:1. Epistasis can be of two types: recessive epistasis, dominant epistasis. Then, what is recessive epistasis? Epistatic gene is recessive to its own allele. Epistatic gene can have its inhibiting influence only when it is in homozygous conditions. Similarly, there are two points in dominant epistasis. This is condition where the epistatic gene is dominant over its own allele and effective even in heterozygous condition. The ratio for recessive epistasis is 9:3:4. For dominant, it's 12:3:1. And the further ratios are given, which varies from Mendelian typical Mendelian dihybrid ratio. So these are the variations, variable ratios. Duplicate dominant shows 15:1. Duplicate recessive is 9:7. Dominant and recessive interactions give 13:3 ratio. These are the phenotypic dihybrid ratios, which varies from Mendelian phenotypic dihybrid ratios. Example is given for dominant epistasis in Cucurbita pepo. This plant bears three types of fruits: yellow, green and white. Three type ke fruits hain plants mein, in which white color dominates over the colors yellow. Okay, white color dominates over both colors, yellow and green. That is, it is dominant for both the other colors, but yellow is dominant for green color. The yellow color is expressed when dominant epistatic gene is present by its recessive allele small w. This can be understood by the ratios given down. White fruits, so it is shown that when W and Y both have one dominant gene, or either one, or if both are present in dominant, then white color is shown. But yellow color depends on the W character. If that is in recessive condition, then it will give the yellow fruits. In case of green fruits, we need both recessive alleles. Further table is shown showing the same characters, that if both capital W and Y are present, then it's white. If there is only one capital, then it's still white. But if we have small w in recessive condition, then it is yellow. And if we have both in recessive condition, then it shows green color. So the on counting the dihybrids ratio in F2 generation, the ratio comes for phenotypic ratio is 12:3:1, where 12 is white fruits, 3 is for yellow fruits, and 1 is for green fruit. Further, there are complementary genes. Firstly, what are complementary genes? Complementary genes are two pairs of non-allelic genes that is present on separate gene loci. What is non-allelic? That is, unki gene location different hai. Same gene location pe present nahi hai. Which interact to produce only one phenotypic trait, but neither of them, if present alone, produces the phenotypic trait in the absence of other. Yani, aise non-allelic genes jo एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करके सेम फिनोटिपिक या सिंगल फिनोटिपिक ट्रेट देते हैं, लेकिन अगर वो इंडिविजुअली प्रेजेंट हैं, दूसरे की प्रेजेंस नहीं है, यानी वो अलोन है, तो वो फिनोटिपिक ट्रेट जो है नहीं शो करेंगे. यानी वो डिपेंडेंट हैं एक दूसरे पे. इंडिविजुअली वो कोई करैक्टर शो नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर दोनों प्रेजेंट हैं तो वो सेम करैक्टर शो कर रहे हैं. Okay, as it's written, Bateson and Puneet has demonstrated that even dominant genes like capital P or capital P small p fail to produce their effect whenever they remain apart from other or complementary genes. Yani, agar ye homozygous se heterozygous conditions mein agar P ka character, yani purple color present hai, to wo apna character nahi dikha pa raha hai
अगर उसका कॉम्प्लीमेंट्री जीन प्रेजेंट नहीं है। सिमिलरली दिस इज ऑब्जर्व कि अगर एफ टू जनरेशन में अगर हम पर्पल और वाइट कलर फ्लावर को अगर रेशोज उसका नोटिस किया जाए तो क्या है कि अगर पी एंड सी इफ बोथ आर प्रेजेंट इन डोमिनेंट कंडीशंस देन इट विल शो द पर्पल कलर, लेकिन अगर सी करेक्टर नहीं प्रेजेंट है तो पी आइदर इन डोमिनेंट और रिसेसिव होमोजाइगस और हेट्रोजाइगस इट विल नॉट शो द फिनोटिपिक करेक्टर ऑफ पर्पल कलर। सो द रेशियो ऑब्जर्व फॉर दिस इज 9:7 एज शोन इन दिस टेबल इन ऑल दोज वेयर देर आर डोमिनेंट करेक्टर फॉर सी एंड पी इट्स कलर्ड स्पीसी एंड इफ देर इज ओनली वन डोमिनेंट करेक्टर यानी इफ अदर देर इज ओनली सी इज डोमिनेंट और पी इज डोमिनेंट देन इट इज वाइट एज सी इज द कॉम्प्लीमेंट्री जीन इट इज मस्ट यानी सी एंड पी बोथ शो द कलर्ड करेक्टर इफ प्रेजेंट टुगेदर इंडिविजुअली दे विल नॉट शो द कलर्ड करेक्टर। सेम थिंग इज शोन अगर सबस्ट्रेट ए जो है प्रिकर्सर वाइट है उसके बाद इंटरमीडिएट भी वाइट बन रहा है फिर सी प्रेजेंट है अगर जीन सी अगर प्रेजेंट है तो भी वाइट ही बन रहा है लेकिन जी भी जीन पी भी अगर प्रेजेंट हो जाता है देन इट्स फॉर्मिंग एंथोसियन इन पर्पल। तो इसने बताया कि सिर्फ जीन सी अगर प्रेजेंट है तो भी वाइट ही होगा अगर इन दिस कंडीशन सी की जगह अगर हम पी रख रहे हैं तो भी जो है वाइट ही होगा लेकिन अगर दोनों प्रेजेंट है तो ही जो है एंथोसियन इन पर्पल कलर की फॉर्मेशन हो रही है अदरवाइज द स्पीसी विल बी वाइट। फर्दर वी विल गो विद दिस सप्लीमेंट्री जीन्स। सो फर्स्टली व्हाट आर सप्लीमेंट्री जीन्स। इन सप्लीमेंट्री जीन्स देर आर टू इंडिपेंडेंट पेयर्स ऑफ जीन्स इंटरैक्टिंग इन सच अ मैनर दैट वन डोमिनेंट फैक्टर प्रोड्यूसेस इट्स इफेक्ट व्हेदर द अदर इज प्रेजेंट और नॉट व्हाइल द सेकंड वन प्रोड्यूसेस इट्स इफेक्ट ओनली इन द प्रेजेंस ऑफ फर्स्ट। यानी कि दो ऐसे इंडिपेंडेंट जीन्स जो एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करते हैं और इस वे में इंटरेक्ट करते हैं कि उनमें से कोई एक डोमिनेंट फैक्टर तो अगर सेकेंड वन प्रेजेंट होगा तो ही अपना करेक्टर शो करेगा लेकिन सेकेंड वन जो है चाहे वो इंडिविजुअली प्रेजेंट है या फिर वो दूसरे की प्रेजेंस में है वो तो भी अपना करेक्टर शो करेगा। इनकी जो अक्रेंस है वो कैसल ने जीनिया पिग एंड रेड्स में बताई थी। क्या नोटिस किया गया कि जो जीनिया पिग्स हैं उसमें ब्लैक कलर की कोट जो है वो करेक्टर कैपिटल सी की वजह से है एल्बिनो इज ड्यू टू द स्मॉल सी। तो इस ब्लैक और एल्बिनो के बीच में हमें एक अगौती कंडीशन भी मिलती है उसमें कोट कलर क्या है लेस ग्रेश कलर है। तो इन केस में बेस भी ब्लैक है टिप भी ब्लैक है लेकिन बीच में एक येलो बैंड है जिसकी वजह से ग्रेश कलर आ जाता है। तो अब जो ये डोमिनेंट ये जो अगौती कंडीशन है ये इसका रीज़न क्या है दिस इज़ ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ डोमिनेंट जीन ए। तो दिस जीन टर्न्स ब्लैक कलर इनटू अगौती व्हेन प्रेजेंट इन सिंगल और डबल डोज। तो जो ये जीन कैपिटल ए है ये अगर सिंगल डोज में या डबल डोज में प्रेजेंट है तो ये ब्लैक कलर को अगौती कलर में चेंज कर देता है। तो ब्लैक कलर जो होमोजाइगस है यानी रिसेसिव जीन है दस ब्लैक कलर इज ऑलवेज होमोजाइगस फॉर रिसेसिव जीन स्मॉल ए इन एडिशन टू प्रोसेसिंग एटलीस्ट वन डोमिनेंट जीन कैपिटल सी। डोमिनेंट जीन ए और इट्स रिसेसिव फॉर्म स्मॉल ए हैज़ नो इफेक्ट इन अब्सेंस ऑफ कैपिटल सी एल्बिनो फॉर्म मे और मे नॉट प्रोसेस द जीन ए कैपिटल ए। द सेम थिंग इज शोन इन द गिवन एग्जाम्पल रिटन बिलो। देन इनहिबिटरी और सप्रेशन जीन्स। सो वट आर इनहिबिटरी और सप्रेसर जीन्स। एंड इनहिबिटरी जीन इट सेल्फ हैज़ नो फिनोटिपिक एक्सप्रेशन वेन प्रेजेंट इन डोमिनेंट फॉर्म प्रिवेंट्स और इनहिबिट्स द एक्सप्रेशन ऑफ अनदर इंडिपेंडेंट डोमिनेंट जीन प्रेजेंट इन अनदर क्रोमोसोम। यानी इनहिबिटरी जीन की खुद की कोई भी फिनोटिपिक एक्सप्रेशन नहीं है आइदर इट्स इन डोमिनेंट फॉर्म इट डजेंट अफेक्ट इट्स एक्सप्रेशन यानी इनहिबिटरी जीन डज नॉट शो एनी ऑफ इट्स फिनोटिपिक कैरेक्टर डज नॉट हैव एनी फिनोटिपिक कैरेक्टर ऑफ इट्स ओन। सो व्हाट्स द रोल ऑफ दिस इनहिबिटरी जीन इट इज टू इनहिबिट द एक्सप्रेशन ऑफ अनदर जीन। यानी वो खुद कुछ एक्सप्रेशन नहीं देगा लेकिन उसका रोल क्या है वो किसी दूसरे डोमिनेंट जीन को जो है इनहिबिट करेगा अपना करेक्टर शो करने से। एग्जाम्पल फॉर दिस इज फेदर कलर इन फाउल। फेदर कलर ऑफ फाउल के लिए जो है दो वेराइटीज ऑब्जर्व हुई हैं एक वाइट लेगहॉर्न एक है प्लाइमाउथ रॉक। तो जो
In fowl, two varieties are found. One is white leghorn, which is white, and second is called Plymouth Rock, variety in which dominant pattern is barred with recessive pattern. White leghorns, in leghorns, the white color is dominant over colored plumage, whereas in Plymouth variety, the white is recessive to the barred feathers. यानी कि अगर हम leghorns की बात कर रहे हैं तो white color dominant है colored plumage के ऊपर, लेकिन अगर Plymouth variety में हम जाते हैं तो white color recessive हो जाता है barred feathers के लिए. तो दो टाइप के वाइट बर्ड्स हुए, एक तो वाइट लेगहॉर्न्स हुए, एक वाइट प्लाइमाउथ हुए, जो कि जीनोटिपिकली डिफरेंट होंगे. क्या नोटिस किया गया कि वाइट लेगहॉर्न में भी कलर का करेक्टर है, लेकिन उसके पास एक इनहिबिटरी जीन है जो इसका एक्सप्रेशन नहीं होने दे रहा है. तो वही हुआ ना कि इनहिबिटरी जीन है, उसने खुद को तो कुछ एक्सप्रेस नहीं किया, लेकिन उसने जो कलर्ड करेक्टर था उसको इनहिबिट कर दिया, जिसकी वजह से चेंजेस आए और वो वाइट कलर का हो गया. तो इनहिबिटरी जीन डज नॉट हैव एनी फिनोटिपिक एक्सप्रेशन ऑफ इट्स ओन, बट इट इज़ इनहिबिटिंग सम अदर जीन. ऑन द अदर हैंड, इट कैन बी इंक्लूडेड दैट वाइट लेगहॉर्न इज जीनोटिपिकली कलर्ड बट अपीयर्स वाइट फिनोटिपिकली, क्योंकि उसके पास अगर कलर्ड करेक्टर है तो वो जीनोटिपिकली तो कलर्ड हुआ, लेकिन वो फिनोटिपिकली वाइट अपीयर हो रहा है. और ये अपेयरेंस किसकी वजह से है? इनहिबिटिंग जीन की वजह से. दस डोमिनेंट वाइट फैक्टर बियर्स इनहिबिटरी फैक्टर और जीन अलॉन्ग विद. सो टेबल गिवन इज शोइंग द थिंग विच एक्सप्लेन अबव. नेक्स्ट इज डुप्लीकेट जीन्स. इन फ्यू केसेस टू और मोर देन टू इंडिपेंडेंट जीन्स लोकेटेड ऑन डिफरेंट क्रोमोसोम्स प्रोड्यूस द सेम इफेक्ट ऑफ अ ट्रेट. सच जीन्स आर कॉल्ड एज डुप्लीकेट जीन्स. यानी कि कुछ केसेस में क्या होता है, अगर दो इंडिपेंडेंट जीन्स हैं जिनकी पोजिशन भी क्रोमोसोम पर अलग अलग है, यानी जीन लोकाई भी डिफरेंट है दोनों के लिए, लेकिन अगर दोनों जो है सेम करेक्टर शो कर रहे हैं, दोनों का इफेक्ट जो है वो सेम है, तो दोज आर नोन एज डुप्लीकेट जीन्स. की पोजिशन भी अलग है, क्रोमोसोम पे भी अलग हैं, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन फिर भी वो सेम इफेक्ट शो कर रहे हैं, तो दीज आर द डुप्लीकेट जीन्स. इसका एग्जाम्पल जो है वो है पोर्ड शेप इन शेपर्ड पर्स, यानी ट्रायंगुलर और ओवल कलर की ओवल पोर्ड जो शेप शो होती है, दैट इज द एग्जाम्पल ऑफ डुप्लीकेट जीन. देन आर लिथल जीन्स. लिथल जीन्स आर दोज जीन्स विच कॉज द डेथ ऑफ ऑर्गेनिजम्स इफ प्रेजेंट इन दैम. वाइल द इफेक्ट ऑफ लिथल जीन्स इन कॉजिंग डेथ ऑफ द इंडिविजुअल इज कॉल्ड लिथैलिटी. यानी लिथल जीन्स वो जीन्स हैं, अगर किसी भी ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होते हैं तो दे विल लीड टू द डेथ ऑफ द ऑर्गेनिज्म. और जो ये इफेक्ट हुआ लिथल जीन्स का विच इज कॉजिंग डेथ, दैट इज नोन एज लिथैलिटी. लाइक अदर जीन्स, लिथल जीन्स में भी डोमिनेंट और रिसेसिव. अदर सिमिलरली एज वी आर dividing most of the genes into two types, dominant and recessive. So similarly, lethal genes can be dominant and recessive. Lethality is of three types on the basis of period when lethal genes cause the death. कि अब lethal genes किस time of period, किस lifespan के किस time of period में death cause कर रहे हैं, उसके basis पे हम उन्हें तीन type में divide करते हैं. First is the absolute lethality. यानी lethal genes जो हैं that will cause death at the prenatal embryonic stage. Example of this is yellow fur in mice. Second one is semi-lethality. In this, lethal genes cause the death of organism before the sexual maturation. Example for this is sickle cell anemia in men. The last one, the third one is delayed lethality. In this, lethal genes cause the death of organism after the attainment of reproductive maturity. Then are polygenic inheritance. There are also whole series of traits, including many of great economic importance, in which differences are in degree only and are quantitative. यानी कि बहुत सी सीरीज होती हैं ट्रेड्स की जो बहुत इकोनॉमिक इफेक्ट्स भी डालती हैं, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की भी होती हैं, लेकिन इसमें जो डिफरेंस है स्पीसीज में वो किस चीज़ में है? डिग्री ऑफ वेराइटी में डिफरेंस है. यानी कि ये करेक्टर जो है ये इट्स नॉट क्वालिटेटिव, इट्स क्वान्टिटेटिव. द डिफरेंस इज इन क्वान्टिटी. इसके एग्जाम्पल अगर हम देखें तो स्किन कलर है कि कोई ज़्यादा डार्क है, कोई ज़्यादा फेयर है, तो दैट इज़ इन द क्वांटिटी ऑफ डार्कनेस और क्वांटिटी ऑफ फेयरनेस. इट्स नॉट अबाउट क्वालिटी, इट्स अबाउट क्वांटिटी. तो दीज आर द क्वांटिटेटिव इनहेरिटेंस, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस. एग्जाम्पल फॉर दिस कैन बी ट्रेड्स ऑफ इंटेलिजेंस, स्किन एंड आई कलर इन मैन, कलर एंड फूड जीन इन सेवरल प्लांट्स एंड साइज इन मैनी प्लांट्स एंड एनिमल्स. Other important characters showing polygenic inheritance are length of ears, cob length in maize, kernel color in wheat, bulk yield in cattle, egg yield in poultry birds,
skin color in man, etc. Table 4, this is given. So last is pleiotropy. Responsibility of a single gene for more than one phenotypic effect, often seemingly unrelated, is known as pleiotropy. यानी कोई एक single gene है वो more than one in four phenotypic effect show कर रहा है और these phenotypic effect are unrelated to each other. यानी they are differ from each other, या different from each other, but are shown by responsible for these is only one gene. मल्टीपल इफेक्ट शोन बाय प्लियोट्रोपिक जीन्स आर नॉट इक्वली डिस्टिंक्ट, ये इक्वली डिस्टिंक्ट नहीं होते, वेरी करते हैं. तो इनकी दिस कैन बी ऑफ मेजरली टू टाइप्स, प्राइमरी इफेक्ट और सेकेंडरी इफेक्ट. द प्राइमरी इफेक्ट इज मोर डिस्टिंक्ट एक्सप्रेशन ऑफ प्लियोट्रोपिक जीन एंड सेकेंडरी इफेक्ट्स आर लेस एविडेंट इफेक्ट्स और माइनर. तो एग्जाम्पल फॉर दिस इज ड्रोसोफिला. इन ड्रोसोफिला, ड्रोसोफिला में एक म्यूटेंट प्लियोट्रोपिक जीन है जो हेयरी विंग्स के साथ साथ जो है ब्रिस्टल्स के अपेयरेंस को भी कंट्रोल करता है, कि ऑल ओवर द बॉडी ब्रिस्टल्स की जो अपेयरेंस है वो भी इस प्लियोट्रोपिक जीन पे डिपेंड करेगी अलोंग विद द हेयरी विंग्स. और हाउस रेट के केस में एक रिसेसिव जीन है स्मॉल डी स्मॉल डब्ल्यू, जो कि ड्वार्फनेस के साथ साथ ये भी कंट्रोल करेगा कि पिट्यूटरी ग्लैंड में इसिनोफिलस सेल्स की डेवलपमेंट कैसी है और विच विल फर्दर अफेक्ट द सिक्रेशन ऑफ पिट्यूटरी हॉर्मोन. सो मेन एग्जाम्पल फॉर प्लियोट्रोपी इज द इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल फॉर प्लियोट्रोपी एक सिकल सेल एनीमिक अनेमिया. दिस डिजीज इज कॉज बाय रिसेसिव ऑटोसोमल जीन HBS, विच इज लीथल इन होमोजाइगस कंडीशन बट हैज अ स्लाइटली डिटेक्टेबल इफेक्ट इन द हेटरोजाइगस कंडीशन. जो प्लियोट्रोपी का मेन इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है वो सिकल सेल एनीमिया है. इस डिजीज में क्या होता है, अगर इसके लिए जो लीथल जीन है दैट इज कैपिटल H स्मॉल B S, अगर ये होमोजाइगस कंडीशन में प्रेजेंट है तो देन इट इज़ लीथल. लेकिन अगर ये हेटरोजाइगस कंडीशन में प्रेजेंट है तो इसका इफेक्ट जो है स्लाइटली डिटेक्टेबल होता है एंड इट्स नॉट लीथल. सिकल सेल एनीमिया में क्या होता है, सेल की शेप्स जो है चेंज हो जाती है वीनस ब्लड में, और इसकी वजह से सेल की शेप चेंज होने की वजह से ऑक्सीजन डेफिशिएंसी हो जाती है. तो इरिथ्रोसाइट जो है एक मार्क चेंज शो करती हैं अपनी शेप में, सिकल शेप स्ट्रक्चर बना लेती हैं, और इसके रिजल्ट से जो है रप्चरिंग ऑफ सेल्स हो जाती है. क्रॉनिक हीमोलिटिक एनीमिया जो है कोज होता है, रप्चरिंग ऑफ सेल्स हो जाएगी. अगर सेल्स रप्चर हो रही हैं तो ऑब्वियसली ब्लड का लॉस हो जो है अनीमिया हो जाएगा, ब्लड की कमी हो जाएगी. तो दिस डिज इज कोज व्हेन जीन फॉर रिस्पॉन्सिबल फॉर हीमोग्लोबिन प्रोड्यूस बाय रिसेसिव एलील्स डिफर्स इन वन अमीनो एसिड. ये डिजीज तब कोज होती है जब हीमोग्लोबिन में जो रिसेसिव एलील के लिए जीन डिफर करता है अमीनो एसिड, यानी कि अगर वेलिन की जगह ग्लूटामिक एसिड लग जाए तो सिकल सेल एनीमिया कोज हो जाता है. सिकल सेल एनीमिया इज कॉमन इन पर्सन ऑफ अफ्रीकन डिसेंट एंड इज ऑल्सो फाउंड इन सम अदर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड वेयर मलेरिया इज और हैज बीन मेजर कॉज ऑफ डेथ. So it's all about today. Thank you.